क्या आप जानते हैं एक ऐसी मूर्ति जो ज्वालामुखी को फटने से रोकती है? गणेश जी की ये मूर्ति भारत में नहीं बल्कि इंडोनेशिया में है। ज्वालामुखी के मुहाने पर विराजे गणेश जी 700 सालों से वहीं मौजूद हैं। स्थानीय लोगों की मान्यता है कि जो मूर्ति ज्वालामुखी के मुहाने पर है वो यहाँ के लोगों की रक्षा करते हैं। यहाँ गणपति की पूजा कभी नहीं रुकती, भले ही यहाँ विस्फोट ही क्यों न हो रहा हो। ये एक ऐसी परंपरा है जिसका पालन यहाँ बिना किसी बात की परवाह किए किया जाता है। क्या आप इस गजहा के बारे में जानते हैं? मैं बात कर रहा हूँ इंडोनेशिया के एक्टिव ज्वालामुखी माउंट ब्रोमो पर विराजे गणेश जी